life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go. हेलो दोस्तों, आप सभी का डिस्कस निंजा में स्वागत है। आज मैं फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे मेरा फेस रिवील कर रहा हूँ और मैं ऑलमोस्ट दोपहर के 2:30 बज गए हैं। मैं सानपाड़ा में एमार्ट एग्जॉटिक डिस्कस फिश हाउस में आया हूँ क्योंकि जो अपकमिंग इवेंट है, आप सभी जानते हैं, डिस्कस शो टाइम 2022, उसका पूरा प्रिपरेशन चालू है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरे टैंक्स के प्रिपरेशन हो गए। जो भी अपने कॉम्पिटिशन में जाएंगे उसका पूरा प्रिपरेशन एमार्ट डिस्कस फिश एग्जॉटिक हाउस में हो गया है और ऊपर कमेटी की मीटिंग भी चालू है। और मैं सभी अपने व्यूवर्स को अर्ज करना चाहूँगा क्योंकि वो 100% इस कंपटीशन को सपोर्ट करें, क्योंकि आपको पता है जैसे कि आज हमारे जज क्विनेट ब्यूगल और सेकंड जज एंड्रयू सो, जो गॉड ऑफ डिस्कस फैटर्निटी में, उनका काफ़ी ज़्यादा ऑल ओवर द वर्ल्ड रिस्पेक्ट है, वो हमारे जजेस रहेंगे। थर्ड जज है हमारे श्रीराम अतोलने सर, हमारे फेवरेट। तो एज अ हॉबीस्ट या एज अ व्यूअर पॉइंट ऑफ व्यू, मैं सभी व्यूअर्स को आज करना चाहूँगा कि ये नो डाउट इट्स, आई वोंट से दैट इट इज़ अ वन टाइम और वंस इन अ लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी, क्योंकि ये हर साल इवेंट होते ही रहेगा, लेकिन आई वुड से लाइक इट इज़ अ वंस इन अ ईयर अपॉर्चुनिटी, क्योंकि आपको वर्ल्ड क्लास डिस्कस देखने मिलेंगे, इंटरेक्ट करना मिलेगा आपको जजेस के साथ, जो हमारे क्विनेट ब्यूगल सर है, श्रीराम सर है, एंड्रयू सो सर है। तो आई वुड अर्ज एवरीवन कि आप 100% इस इवेंट को सपोर्ट करें, क्योंकि नो डाउट ऑर्गेनाइजर लोग जितना भी उनकी तरफ से 100% देंगे, लेकिन ये इवेंट तभी सक्सेसफुल होगा जब भी आप हमारे व्यूअर्स इवेंट पर्सनली विटनेस करने आएंगे। तो आइए अब सीधा ऊपर चलते हैं, ऊपर कमिटी मीटिंग में क्या चले वो भी देखते हैं। Yeah, hi Ninja Discus. Friends, we are happy to announce that we have chosen 5 judges for this grand competition event, which is starting from 3rd June up to 5th June. Out of these 5 judges that we have Mr. Rovanil and Mr. Maksud Sheikh. They are the pre-scrutinizing judges, which means that the discus fishes, the participants who will get the discus fishes to the venue, they will be prejudged whether they qualify within the participation rules. So there we have esteemed judges who have thorough knowledge about discus, and there is no doubt that they will judge the discus very well. Thank you. This is Rovanil da Silva, and as we have been selected as the scrutinizing team, we will be doing our job to the best level possible. Here is Mr. Maksud. Please share with him. Yeah, hello everybody. And I'm thanking Mr. Lawrence Fernandez and Mr. Rovanil da Silva for upcoming event, and we will be conducting forward. And looking forward for the best discus that will be in the competition. That's all. I would also like to inform you that we have 3 judges to judge the winners of the Grand Championship, and one is Mr. Andrew So, who is coming all the way from Singapore, and Mr. Kunit Birol, who is coming all the way from Turkey. They are international judges. Mr. Kunal Birol's judgment, international judgment will be for the 55th time. And Mr. Andrew So is a subject on discus. He too has frequent international judgment done.
So we are glad that these two international judges will do justice. Besides this, we have Mr. Sriram Athwalne, who is a veteran into discus, who is a very good discus breeder. In addition to discus breeding, he is also a breeder of other tropical fishes. We are happy to have him on the panel, and I am sure that all the participants will agree one thing, that they are comfortable with the judges because there will be zero bias, no influence on any person. So I think this is going to be a grand and great competition ever had in Indian history. तो अभी हमारे साथ वर्किंग कमेटी के दो यंग ब्लड है, पार्थ भाई और हार्दिक भाई. हेलो सर. हेलो सर. तो मैं पूछना चाहूँगा, आप मतलब काफ़ी जोर शोर में वर्किंग कमेटी का काम चालू ही है, तो एज अ व्यूअर या कोई विजिटर पॉइंट ऑफ व्यू जो विजिट करने आएगा ये कॉम्पिटिशन, काफ़ी यंग आपके जैसे ही यंग आएंगे, तो उनको क्या बेनिफिट हो जाएगा वो आप बता सकेंगे? एक्चुअली अभी जो ये 300 रुपीज़ एंट्री फी है, हाँ हाँ, वो कैसे जस्टिफाई होता है मैं और हार्दिक बताएंगे आपको. ओके. वो क्या है ना, अभी अपना डिस्कस जो हॉबी है ना इंडिया में कंटिन्यूस ग्रो हो रहा है, हाँ, और जो लेवल पे हो रहा है ना वो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो रहा है. बराबर. और जो जो फिश फार्म्स के जो फार्मर्स है, आप उनको मिल सकोगे, आप उसके साथ इंटरेक्ट कर सकोगे, आप वापस उनके साथ बाइंग सेलिंग डिस्कस फिश कर सकोगे. ओके. जो चैंपियनशिप फिशेस है आप वो बाय कर सकोगे उधर से ही. ओके. और आपको रिकॉग्नाइजेशन मिलेगा, आपके फ्रेंड्स बनेंगे, आपको नॉलेज मिलेगा. उधर एंड्रूसो और क्यूनिन सर करके है, क्यूनिन ब्यूल, हाँ, क्यूनिन, वो उधर आ रहे हैं. ओके. आपको उनका जो वास्ट नॉलेज का जो ये ना आपको मिलेगा वो, क्योंकि अभी जस्ट मैंने लूट सर से आपके पहले, हाँ, बात किया था, तो उन्होंने बताया था कि लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स, हाँ जी, लेक्चर्स होंगे, हाँ जी, इनके. तो मैं सब सब समझ रहा हूँ, लेकिन एज अ व्यूअर, एज अ विजिटर, आई एम पेइंग 300 फॉर देम टू विजिट अ डे, सो व्हाट विल आई टेक होम व्हेन आई लीव द. इसका जवाब हार्दिक देंगे. 150 से प्लस डिस्कस रहेगा जो हमको देखने मिलेगा, उसका फोटोशूट करने मिलेगा, और ये अपॉर्चुनिटी किसको भी मिलती नहीं है, तो हम लोग बहुत लकी है कि ये हमको मिले. और लेक्चर्स भी होने वाले डिस्कस के ऊपर, डिस्कस को कैसे रखना है, हाउ टू कीप डिस्कस, हाउ टू ब्रीड, और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो अमय सर और आदित्य सर डिस्कस करेंगे. श्योर श्योर सर, आपके पास आना चाहूँगा. हेलो अमय सर. हेलो आदित्य सर. हेलो निरंजन. हेलो सर. सर अभी हार्दिक ने जैसे बताया कुछ सरप्राइज इवेंट रहेगा या पब्लिक पोल होगा, सर उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? एक इवेंट ऐसा कमिटी ने डिसाइड किया है कि ले सकते हैं, कि सबको उसमें और एक अपॉर्चुनिटी मिले. ओके. कि अभी जजेस ने जजिंग करने के बाद में उनका डिसीजन दे दिया, बट एक कॉम्पिटिशन ऐसे भी अनआंसर्ड रहेगा कि जो लास्ट में खुलेगा, जो पब्लिक वहां पे आ रहा है वो हर एक जन उसको जो बेस्ट फिश लगा उसके लिए वोट करेगा, और वो वोट एक डब्बे में, उनका जो भी नोट है वोट किया हुआ वो डब्बे में डालेंगे. एट द एंड ऑफ द शो वो डब्बा खुलेगा, उसमें जितने भी टिकट्स है वो काउंट किए जाएंगे, जो भी फिश का नंबर उसमें लिखा है उसमें वो पब्लिक चॉइस के हिसाब से उनको एक गिफ्ट हम लोग नॉमिनेट करेंगे. डाउट है इसमें जो टॉप 15 रह गया और टॉप 15 छोड़ के, इसमें सब फिश रहेगा. ओके. इवन द ग्रैंड चैंपियन. इवन द ग्रैंड चैंपियन, क्योंकि ग्रैंड चैंपियन या फर्स्ट सेकंड थर्ड लेवल पे जो डिस्कस आने वाला है, हाँ, वो लास्ट तक किसी को भी पता नहीं रहने वाला है. करेक्ट. ओके. एज आदित्य सेड एंड कमिटी सेड कि हम लोग नॉमिनेट करेंगे, हाँ, कि ये कैटेगरी में ये तीन डिस्कस जीतने वाले हैं, बट कौन सा फर्स्ट है, कौन सा सेकंड है, कौन सा थर्ड है, ये ना कमिटी को पता रहेगा, ना पार्टिसिपेंट को पता रहेगा, ना किसी को पता रहेगा. दैट विल बी डिस्क्लोज बाय जजेस एट द एंड ऑफ द शो. सर, और एक छोटा सा सवाल है, अभी हार्दिक भाई को अपने पार्थ भाई ने समझाया, फिर भी मेरा मतलब मुझे काफी व्यूअर्स से क्वेश्चन आता है कि 300 इज इट वर्थ टू विजिट अ डे एंड व्हाट विल दे गेन. उन्होंने थोड़ा पॉइंट समझाया, लेकिन आप सर, आप आदित्य सर, आप क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में? निरंजन भाई देखिए, आज
फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस हॉबी इंडिया में जो हिसाब से ग्रो हो रही है ओके तो उसको अगर हम लोग देखें ओके तो नॉर्मल पब्लिक जो आज एक्वेरियम हॉबी में नहीं है तो उनको एक पूरा एक्सपोजर मिलता है कि डिस्कस को हम लोग अच्छे से रख सकते हैं जो आज उनके मन में डर है कि डिस्कस इज वेरी डेलिकेट फिश तो वो डर निकल जाएगा और क्या लेवल पे हॉबी जा रहा है इंडिया में ओके उनको वो समझ में आ सकता है जो वो हॉबी को आगे लेके जा रहे हैं ओके उनसे वो मिल सकते हैं। इसमें हर एक टाइप के बंदा आ गया ओके जैसे रेजर आ गया ब्रीडर आ गया इम्पोर्टर आ गया ट्रेडर जो भी ठीक है ये सब इनसे आप मिल सकते हो। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो एक डिस्कस हॉबिस्ट के लिए है या किसी भी डिस्कस कीपर के लिए वो कि आज डिस्कस के इंडस्ट्री में जो बड़े नाम है एंड्रू सो ओके और क्यूनिट बिरोल सर ओके तो आज वो खुद यहाँ पे आ रहे हैं जिनको मिलना शायद ही हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होगा ओके तो उनके लेक्चर्स होंगे क्वेश्चन एंड आंसर होंगे तो उसके लिए मैं तो बोलूंगा कि हर एक बंदे ने अपना एक सेट ऑफ क्वेश्चन रेडी करना चाहिए आज जो प्रॉब्लम उन्होंने फेस किया हुआ है वो उन्होंने रेडी करना चाहिए और वो क्वेश्चंस उन्होंने बताना चाहिए बिल्कुल ताकि इन फ्यूचर वो प्रॉब्लम को वो फेस ना करे और सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि वो नॉलेज को वो शेयर करे सही बोल जो कि आज बहुत कम होता है सही है सही तो वो होना चाहिए तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है बिल्कुल। सेकंड सबसे अच्छा बेनिफिट ये है कि जो कॉम्पिटिशन भी हो रहा है उसके साथ साथ कुछ स्टॉल्स भी लग रहे हैं जहाँ पे आपको डिस्कस फिश देन एक्वेरियम्स के जो आपके प्रोडक्ट्स हैं ओके तो वो भी आपको मिल रहे हैं ओके तो वो भी अपॉर्चुनिटी है कि आप वो सब चीज़ों को लेके आप अपना एक सेटअप भी बना सकते हो तो ये पूरा आपको यहाँ पे मिलता है। और जैसे अमय सर ने बताया वोटिंग तो आप खुद वोट कर सकते हो आपके बेस्ट डिस्कस फिश के लिए सही है सही है तो अगर वो जीतता है तो आपको जो एक इंटरनली एक फीलिंग आएगी अरे यार मैंने इसको वोट किया था तो वो एक बहुत अच्छी फीलिंग रहेगी जो मैं फील कर सकता हूँ। सही है सही। मेरा आपसे एक सवाल है आप खुद एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर है और अभी हार्दिक भाई ने मेंशन किया कि वहाँ पे आप फोटोग्राफी भी ले सकते हैं तो वो क्या बेनिफिट रहेगा सर? सी निरंजन ये ऐसा बेनिफिट है ना कि जो मेरा पर्सनल कलेक्शन है वो जब तक आप मेरे घर पे नहीं आते तब तक मुझे आपको दिखेगा नहीं। सही है। आज 150 फिश है जो कि 150 कलेक्शंस है वो भी टॉप क्लास वर्ल्ड वाइड और आप बोल सकते हो कि इंडिया में से जितने भी यहाँ पे पार्टिसिपेंट है उनके पास के बहुत सारे आज भी है पार्टिसिपेंट जिन्होंने एंट्री डाली भी नहीं है बट जितना मैक्स हम लोग कर सके तो आज हमारे पास 150 एंट्रीज है एट द फर्स्ट लेवल 150 एंट्रीज इज समथिंग अचीवेबल। सो वो 150 इंडिविजुअल डिस्कस फिश आपको देख रहे हो आप उसका फोटो ले सकते हो तो किसी का वो पर्सनल कलेक्शन है तो अगर आप कोई म्यूजियम में जाते हो तो म्यूजियम में भी आप एंट्री फी देके ही आपको जाना पड़ता है। म्यूजियम का एक जो कलेक्शन रहता है उसके आप फोटोग्राफी वहाँ पे अलाउड भी नहीं रहते तो एटलीस्ट यहाँ पे आपको वो अलाउड है उसके बाद में वो फोटोज आप आपके कलेक्शन में रख सकते हो। सी फोटोग्राफर का एक व्यू होता है कि उसको कुछ भी अच्छा लगे ना तो उसमें से वो फोटो निकाल लिया जाता है कैप्चर मोमेंट कैप्चर होता है या कुछ मेमोरीज जैसा तो उस हिसाब से ये एक बहुत बड़ी उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है दोज हु आर मतलब जिनका फोटोग्राफी एज अ हॉबी है क्योंकि दिस इज हैपनिंग फर्स्ट टाइम इन इंडिया डिस्कस का आगे जाके और भी फिश का होंगे बट आज इंटरनेशनल फिश फार्मर्स आ रहे हैं उनके फिश यहाँ पे उन्होंने एक मतलब लेके आके यहाँ पे जो डिस्प्ले कर रहे हैं आज कोई भी बंदा अगर वो फिश देखना चाहेगा तो उनको यहाँ से ट्रेवल करके बाहर जाना पड़ेगा। सो आपको एक रूफ के नीचे मल्टीपल ब्रीडर्स मल्टीपल फिश फार्मर्स उसके बाद में जो भी यहाँ के जो फिश फार्मर्स है जिन्होंने उनके फिश के ऊपर काम किया है उनका सबका काम देखने मिल रहा है उसके बाद में उनका जो भी फिश है उसकी क्वालिटी वो कैसे मेंटेन कर रहे हैं वो देखने मिल रहा है। सो जो भी इसका एंट्री फी है ना सो जो हम लोग लेके जा रहे हैं यहाँ से सो उसके अगेंस्ट में वो बहुत ही निग्लिजिबल है एज आई फील। क्योंकि सर मेरा नेक्स्ट सवाल वही था एंट्री फीस पे क्योंकि काफ़ी मुझे पर्सनल ईमेल आते हैं इंस्टा पे डीएम आते हैं कि इज़ इट वर्थ
the tickets we are charging. So is it worth what as a visitor he is paying? उस पे मैं आपका एक बोलना चाहूँगा कि शौक की कोई कीमत नहीं रहती. सो ये शौक है. सो आप उसको अगर प्राइस टैग लगा के उसका इंसल्ट करोगे तो 300 रुपया किसी को तो ज़्यादा लगेगा या 300 रुपया किसी को तो कम लगेगा. करेक्ट. मैंने जो अभी बताया वो एकदम परफेक्ट है. और सबसे पहली बात कि आप 300 रुपया क्यों दे रहे हो. फर्स्ट ऑफ ऑल जो सी यहाँ पे एज अ कॉम्पिटिशन इम्पोर्टेड डिस्कस भी आ रहे हैं, घर में ग्रो किए हुए भी आ रहे हैं. आप ये सोचो कि हमें इंडियन डिस्कस हॉबी को जो बढ़ाना है ना, तो आप उनको चीयर करने के लिए आ रहे हैं जो जिन्होंने एक्चुअल मेहनत किया हुआ है. एटलीस्ट आप अगर आओगे ना 300 रुपये दे के तो उनको भी अच्छा लगेगा कि हाँ मेरा डिस्कस को कोई देख रहा है. ओके. और अपार्ट फ्रॉम डिस्कस, ओके, जैसे हमने बताया कि जो मतलब इस फील्ड में बड़े बड़े जो नाम हैं, ओके, नॉट ओनली फॉर फ्रॉम अब्रॉड बट फ्रॉम इंडिया ओनली, ओके, तो उनसे आपको मिलने का चांस बहुत रेयरली मिलता है. आप इंडिया में आपके बाजू में ही रहेगा फिर भी आप जा नहीं पाते हो जो आपको आज चांस मिल रहा है. तो आपको उस चांस का फ़ायदा उठाना चाहिए. मेरा सर आप दोनों से एक ही सवाल है. नो डाउट ये फर्स्ट ईयर में सब डिस्कस ही है, लेकिन एज अ वर्किंग कमिटी मेंबर आप फ्यूचर क्या देखते हैं? मतलब इज देयर एनी चांस कि अगले साल फ्लावन होगा, रॉकी होगा या एनी अदर ऑर्नामेंटल फिशेस का भी कॉम्पिटिशन आपका मतलब बता सके सर? सी निरंजन, इसके पहले भी यहाँ पे शो ऑर्गेनाइज हुए हैं. ऐसे नहीं कि कभी हुए नहीं. बट ये जो लेवल पे ऑर्गेनाइज हो रहा है या जो लेवल पे हम लोग उसको ले जाके दिखा रहे हैं, आज इंडिया छोड़ के बाकी सब जगह पे इंटरनेशनल शोज हो रहे थे ऑर्नामेंटल फिश के, आज इंडिया में ये फर्स्ट टाइम हो रहा है. सो वो अचीव करना, अभी आज हम कमिटी पे, कल जाके कमिटी चेंज होगी, कोई दूसरे आ जाएंगे. आज डिस्कस का कंपटीशन हो रहा है, कल जाके कोई दूसरी ऑर्नामेंटल फिश का कंपटीशन आ जाएगा. सो आज जो हमारी कमिटी है जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उसे हम लोग जो सॉल्यूशंस निकाल रहे हैं वो हम लोग दूसरे को एज अ गाइडलाइन दे सकते हैं कि भाई ये इश्यूज हो सकते हैं, इसको टेक केयर करो. सो ये एक एक्सपीरियंस है, दिस इज अ बेंचमार्क जो रख दिया गया है. अभी जो ग्रोथ है वो इसके आगे आपको करना है. हर एक जो भी ग्रुप में मेंबर है, जो भी ये हॉबी में जो भी बंदा है, उसने प्रोएक्टिवली यहाँ पे आके उसका इन्वॉल्वमेंट दिखाना चाहिए कि यस ये लेवल पे मुझे लेके जाने के लिए मुझे कुछ तो इसके लिए करना है. सो आज मैं यही कहना चाहूँगा यार, सब लोग मेरे से एग्री होंगे कि जो 10 साल पहले ये इंडस्ट्री आप देख रहे थे आज एक अच्छे लेवल पर आ गई है. उसको और अच्छा कैसे करें वो हमारे सबके हाथ में है. तो मैं ये इवेंट या कंपटीशन एज कंपटीशन नहीं देखता, मैं गैदरिंग देख रहा हूँ कि मुझे मेरे सब जो भी है इंडस्ट्री में लोग हैं उनको इकट्ठा एक रूप के नीचे मेरे को मैं उनसे मिल सकूँ. सो दिस इज माय मोटो बेसिकली कि सबको इकट्ठा करो, इकट्ठा आने के बाद में बहुत कुछ चीज़ें एक साथ की जा सकती. मैं अभी सभी व्यूअर्स को बताना चाहूँगा, हमारे ऑर्गेनाइजिंग कमेटी जैसे भी वो लोग 100% है, लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा बिफोर वी एंड, हमारे ऑर्गेनाइजिंग कमेटी 100% एफर्ट्स ले गए कि कॉम्पिटिशन को ग्रैंड सक्सेस करने के लिए. लेकिन ये कॉम्पिटिशन तभी सक्सेस होगा जब भी आप सभी पार्टिसिपेंट्स या व्यूअर्स या विजिटर्स जब भी आप खुद उसको पर्सनली एक्सपीरियंस करेंगे. एंड जैसे मैं पहले भी बताया कि this won't be a once in a lifetime opportunity but this will be a once in a year opportunity, kyunki ye saal agar aap miss kiya to aapko agle saal tak wait karna padega. So please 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 I request all my viewers ki aap ye competition mein aaye, visit kare aur kafi sara knowledge leke jaye. Thank you and god bless you all. Thank you.